अगर जाहिल खामोश रहते तो लोगों में इख्तलाफात ना होते। हो सकता है अल्लाह ने तुम्हें हर तरफ से अकेला करके खुद से दोस्ती का मौका दिया हो। दौलत और इख्तियार से इंसान बदलता नहीं, बल्कि उसका असल चेहरा सामने आता है। हर ताल्लुक की हकीकत वक्त बता देता है। किस्मत खेल नहीं खेलती, बाज़ोकात इंसान इंसानों से खेल जाते हैं। जहालत गहरी नींद की तरह होती है, जगाने वाले पर गुस्सा आता है। जो सलूक तुम अपनी औलाद से चाहते हो, वही सलूक तुम अपने वालिदैन से करो। वक्त अगर एक सा रहता तो इंसानों की पहचान कैसे होती।